الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وقال النبي صلى الله عليه وسلم من اعتكف عشرا في رمضان كان كحجتين وعمرتين میرے محترم ساتھیو عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اولہ رحمت و اوسطہ مغفرۃ و آخرہ عتق من النار یعنی جو پہلے شروع کے جو دس دن ہیں وہ دس دن ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں برستی ہیں یعنی جو شروع کے دس دن ہیں وہ رحمتوں کے دس دن ہیں اور جو بیچ کے دس دن ہیں رمضان المبارک کے دس سے لے کر بیس تک جو 12 تاریخ کو مکمل ہونے والے ہیں وہ مغفرت کے 10 دن ہیں کہ ان 10 دنوں میں اللہ تبارک و تعالی مغفرت فرماتے ہیں اپنے بندوں کی لیکن مغفرت اس کی ہوگی جو چاہے گا مغفرت ہونا اب جو آدمی چاہ رہا نہیں میری مغفرت ہو اب وہ لوگ کون ہیں وہ لوگ ہیں جو ان 10 دنوں میں بھی مسجدوں سے دور ہیں جو ان 10 دنوں میں بھی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں تراویح نہیں پڑھ رہے ہیں روزے نہیں رکھ رہے ہیں وہ ہیں لوگ جن کی مغفرت نہیں ہوگی تو ایسے ہی وہ عورتیں بھی ہیں کہ جو عورتیں ان 10 دنوں میں اللہ تبارک و تعالی سے دور ہیں ان کی زندگی میں کوئی نماز نہیں ہے کوئی قرآن نہیں ہے اور ان کی زندگی بس ایسے ہی چل رہی ہے جیسے رمضان سے پہلے تھی تو ایسے لوگوں کی کس طرح مغفرت ہوگی تو یہ جو اب چل رہے ہیں وہ 10 دن وہی ہیں جن 10 دنوں میں اللہ تبارک و تعالی مغفرت فرماتے ہیں آخر کے 10 دن ہیں جو رمضان المبارک کے آخر کے جو 10 دن جو 12 تاریخ کی شام سے شروع ہوں گے بدھ کے دن سے چارشنبے سے جو شروع ہوں گے وہ آخر کے وہ 10 دن ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وآخرہ عتق من النار کہ یہ وہ 10 دن ہیں کہ ان 10 دنوں میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد فرما دے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان آخر کے جو 10 دن ہیں اس میں ایک عبادت رکھی ہے جس کو اعتکاف بولتے ہیں اور 10 دن کا ہوتا ہے کوئی 10 سال 20 سال کا نہیں ہوتا ہے ہماری زندگی کے ایک سال جو ہوتا ہے ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں تو 365 دن میں صرف 10 دن نہیں ہے ہمارے پاس اعتکاف کے لیے 10 دن صرف 10 دن تو ان 10 دنوں میں اگر ہم اعتکاف میں بیٹھیں گے تو اس کا بڑا ثواب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینہ آئے کیونکہ مکے میں تو آپ کو موقع نہیں ملا کہ چاروں طرف دشمن تھے اور چاروں طرف لوگوں کا ستانا ظلم کرنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو مدینہ میں آنے کے بعد ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھتے تھے حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اعتکاف میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں وہ تو بخشے بخشائے ہیں وہ تو نبی ہیں ان کی سفارشوں پر تو ہم جنت میں جائیں گے ان کے صدقے سے تو ہمارے لیے جنت کے دروازے کھلیں گے ان کو تو کوئی ضرورت بھی نہیں ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیٹھ رہے ہیں اعتکاف میں لیکن ہم اتنے بڑے بدنصیب ہیں کہ ہماری زندگی گزر گئی اور ہماری 60 سال کی زندگی گزر گئی 50 سال کی زندگی گزر گئی اسی طرح دنیا سے چلے جائیں گے لیکن کبھی یہ خیال نہیں آتا ہے کہ مجھے بھی اعتکاف میں بیٹھنا ہے کیوں ایسا ذرا سوچے کہ ایسا ہے کیوں کیونکہ میرے ذہن میں بھی بات نہیں آتی کہ میرے کو اعتکاف میں بیٹھنے کا ہے کیوں کیونکہ مجھے ثواب حاصل کرنے سے کوئی دلچسپی نہیں ہے مجھے جنت میں جانے سے کوئی دلچسپی نہیں ہے نہ مجھے جنت میں جانے کا شوق ہے تو جس آدمی کو جنت میں جانے کا شوق ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا شوق ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی میری آخر عشرے میں مغفرت فرما دے جس کو یہ شوق ہوگا تو وہ آدمی اعتکاف میں ضرور بیٹھے گا تو اعتکاف میں بیٹھنے سے ملے گا کیا اصل اعتکاف میں بیٹھنا کب ہے 12 تاریخ 2023 12 اپریل کو شام افطاری سے پہلے پہلے ہی آپ کو اعتکاف میں بیٹھ جانا ہے مردوں کے لیے مسجد میں اعتکاف کرنا ہے کوئی مرد اگر گھر میں اعتکاف کرے تو ایسا اعتکاف کی کوئی ضرورت نہیں ہے اللہ کو نہ ایسا اعتکاف مانا جائے گا تو عورتوں کے لیے عورتیں بھی آسانی سے اعتکاف کر سکتی ہیں عورت اپنے گھر میں اعتکاف کرے عورت کو کچھ نہیں کرنا ہے گھر میں ایک روم جس میں وہ نماز پڑھتی ہے اس میں بیٹھنا ہے اور وہیں گھر کے سارے کام انجام دے دینا ہے جو بھی کام کرنا ہے وہیں بیٹھے بیٹھے کام کرے باہر ٹہلنے نہ جائے ضرورت کے مطابق باہر جا سکتی ہیں باہر بولے تو گھر سے باہر نہیں باہر بولے تو اس روم سے باہر جس روم میں آپ اعتکاف میں بیٹھی ہیں اس روم سے باہر آپ جو ہے ضرورت کے لیے حاجتوں کے لیے جو بھی ضرورت ہے تھوڑی موٹی اس کے لیے باہر جا سکتے ہیں آنے کے باہر وہ کام ہونے کے فوراً بعد وہیں پر بیٹھ جائے عورت کے لیے بالکل آسان ہے لیکن اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ عورت کے لیے آج کل بڑا مشکل ہے عورت اگر اعتکاف میں بیٹھ گئی تو شاپنگ کون کرے گا عورت اگر اعتکاف میں بیٹھ گئی تو بازاروں کی زینت کون بنے گا عورت اگر اعتکاف میں بیٹھ گئی تو یہ بازاروں کے چکر کون لگائے گا مارکیٹوں میں کون جائے گا اس لیے میں کہتا ہوں ہر سال بازار ہر سال مارکیٹ کا ہی کو کم سے کم زندگی کا ایک رمضان تو شاپنگ کے بغیر گزار دیں اور ایک رمضان تو اعتکاف میں بیٹھ جائیں کیونکہ جو آدمی اعتکاف میں بیٹھ جاتا ہے اس نے تو شب قدر کو پا لیا
क्योंकि एहतिकाफ़ में बैठने वाले का हर काम सवाब है, उसका खाना भी सवाब, उसका पीना भी सवाब, उसका सोना भी सवाब, उसका जो है अगर वो खाली लेटा हुआ है कुछ भी नहीं कर रहा तो उसको जो भी वो भी सवाब मिलता है। तो एहतिकाफ़ में बैठने वाले ने शबे कदर को पा लिया। तो हमें ये सोचना है कि हमारी ज़िंदगी के इतने सारे रमज़ान गुजर गए, क्या मुझे एहतिकाफ़ मिला, क्या मुझे शबे कदर मिली? तो ये सोचे कि मैं इस साल एहतिकाफ़ में बैठूंगा तो मुझे शबे कदर हासिल हो गई, शबे कदर मिल गई। तो कितना खुशनसीब इंसान है वो कि जिसको शबे कदर मिल जाए, और जिसको शबे कदर की इबादत मिल गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने शबे कदर के बारे में पूरी सूरत नाजिल फरमाई है, सूरह कदर पूरी सूरत, और फरमाया लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि जो एक रात है, एक रात वो हज़ार महीनों से ज़्यादा अफजल है। और हज़ार महीने 83 साल के हज़ार महीने होते हैं, तो जिसने एक रात की इबादत कर ली उसने 83 साल इबादत कर ली। तो हमें मर्दों को भी ये शौक़ होना चाहिए, औरतों को भी ये शौक़ होना चाहिए कि मुझे इस साल एहतिकाफ़ में बैठना है। अब हमारा मसला क्या है, वह नहीं बैठ रहा ना, वो नहीं बैठ रहा ना, वो नहीं बैठ रहा ना, औरतें बहाने लगाती है, वो उस घर की औरत नहीं बैठ रही ना, उस घर की औरत नहीं बैठ रही ना, उससे क्या करने का है? मेरी जब मैं मर जाऊंगी, मैं कब्र में जाऊंगी तो मुझसे मेरे आमाल के बारे में सवाल होंगे, वो पड़ोसन के बारे में मुझसे सवाल नहीं होंगे, या कोई आदमी है तो उससे अपने बारे में सवाल होंगे, पड़ोसी के बारे में सवाल नहीं होंगे। तो जब मुझसे मेरे आमाल के बारे में सवाल किया जाएगा तो लिहाजा मुझे अपनी कब्र को ठंडा करना है, मुझे अल्लाह को राज़ी करके, अल्लाह को राज़ी करके अपनी कब्र को ठंडी करना है शबे कदर पाकर और एहतिकाफ़ में बैठकर। तो कब से बैठना है एहतिकाफ़ में? 20 रमज़ानुल मुबारक, जो 20 रोज़ा होता है, 20 रोज़े की इफ्तारी से पहले पहले आप एहतिकाफ़ में बैठ जाएं, और चांद रात तक एहतिकाफ़ में बैठना है। अब वो चांद 30 का हो या 29 का हो इससे मतलब नहीं है, आपको पूरा सवाब मिलेगा। तो ये सुन्नत एहतिकाफ़ है, ये वो एहतिकाफ़ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में नहीं छोड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात से पहले 20 दिन का एहतिकाफ़ किया, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिर का साल था, 11 हिजरी जब आपकी वफ़ात हुई, तो उस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिन का एहतिकाफ़ किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, आप वफ़ात पा गए, आपके विसाल हो गया, तो उसके बाद अज़वाज मुतहरात जो हम सब की माँ हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ हैं और हम सब की माँ हैं, हम सब की अम्मी जान, उन सब ने जो है एहतिकाफ़ किया है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को ज़िंदा रखा है, और तमाम सहाबा। इसलिए मैं कहता हूँ सहाबा जो थे ना, वो हर साल एहतिकाफ़ में बैठते थे। सहाबा के मन में ख्याल ही नहीं आता था कि हम शॉपिंग करेंगे, हम यहाँ जाएँगे, वहाँ जाएँगे। और इसी तरह मैं उन लोगों से कहता हूँ कि जो ये कहते हैं कि मैं ख्वाजा साहब का दीवाना हूँ और मैं गौसे पाक का दामन नहीं छोड़ूंगा, ओ भाई तूने गौसे पाक का दामन पकड़ा ही कहाँ है? गौसे पाक जो थे ना, वो हर साल एहतिकाफ़ फरमाते थे। कितने दिन का? 30 दिन का एहतिकाफ़, पूरे महीने का एहतिकाफ़। रमज़ान मुबारक जब शुरू होता था तो आप अपने खादिमों को बाहर ठहरा कर बोलते थे, अब जो भी आएगा, अब मुझे उससे मिलाना नहीं है, अब जो भी आएगा मेरा मुरीद उससे कह देना है कि अब मैं ईद के दिन मिलूँगा, ईद के बाद अब 30 दिन तक कोई मुलाकात नहीं होगी। तो गौसे पाक 30 दिन का एहतिकाफ़ फरमाते थे। उनके नाम पर दावत करना आसान है, उनके नाम पर लड़ाई झगड़े करना आसान है, उनके नाम पर लोगों को भड़काना आसान है, लेकिन उनके जैसे अमल करना, उनके नक्शे कदम पर चलना, उनकी ज़िंदगी की तरह अपनी ज़िंदगी को बनाना, ये बड़ा मुश्किल है। इस तरह ख्वाजा गरीब नवाज है, आप भी पूरे महीने का एहतिकाफ़ फरमाते थे, पूरे महीने का एहतिकाफ़, पूरे महीने किसी से मिलते नहीं थे, पूरे महीने का एहतिकाफ़ फरमाते थे, और आप पूरे महीने जो है कुरान पाक पढ़ते थे, रोज़ाना एक कुरान। ये ख्वाजा गरीब नवाज़ का मामूल था कि आप पूरे एक दिन में एक कुरान पढ़ते थे, 30 दिन में 30 कुरान पढ़ते थे और किसी से मुलाकात नहीं करते थे। इसलिए अगर उनके नक्शे कदम पर चलना है, हकीकत में ही आप उनके दीवाने हैं, तो आप एहतिकाफ़ में करें ना, एहतिकाफ़ में बैठें तो आपको मालूम होगा कि आप कितने बड़े दीवाने हैं। तो इसलिए उनके नक्शे कदम पर चलना है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन अतकफ़ आशरन फ़ी रमदान काना का हज्जतैन व उमरतैन, कि जो आदमी एहतिकाफ़ में बैठ जाता है उसको दो हज और दो उमरे का सवाब मिलता है। बताओ, घर में बैठे बैठे, घर के पास मस्जिद में बैठ गए, ये सवाब औरतों के लिए भी है, ये सवाब मर्दों के लिए भी है। तो एहतिकाफ़ में बैठ गए, दो हज और दो उमरे का सवाब। इस वक्त 2023 में अगर कोई आदमी हज करने जाता है तो 4 से 5 लाख रुपये खर्च होते हैं, और नहीं मालूम कि उसका हज कबूल हुआ भी नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से ये अल्फाज निकले हुए हैं, क्या अल्फाज गलत हो सकते हैं? इस दुनिया की हर चीज़ गलत हो सकती है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से जो अल्फाज निकल गए, और ये तरगीब व तरहीब की रिवायत है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस करावी है, क्या फरमाते हैं आप कि मन अतकफ़ आशरन फ़ी रमदान काना का हज्जतैन व उमरतैन, कि दो हज और दो उमरे का सवाब उस शख्स को मिलेगा जो रमदानुल मुबारक में 10 दिन का एहतिकाफ़ फरमाता है, 10 दिन का एहतिकाफ़ में बैठ जाता है, 10 दिन का एहतिकाफ़ करता है, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो।
कितना सवाब है। इसी तरह मिशकात शरीफ की रवायत है, अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस का रावी हैं। क्या फरमाते हैं आपने क्या फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एतकाफ़ में बैठने वाला आदमी एतकाफ़ में बैठ गया। अब वो बहुत सारे काम हैं जो एतकाफ़ में बैठने के बाद नहीं कर सकता, जिस तरह किसी की मदद करना है, किसी की हेल्प करना है, किसी की नमाज जनाजा में शामिल होना है, और किसी की खिदमत करना है, सदका देना है, खैरात करना है, तो ये सब काम नहीं कर सकता। तो ये सब काम वो हैं जिनको आदमी एतकाफ़ में बैठने के बाद बावजूद नहीं कर सकता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन सब कामों का, उसके ना करने के बाद भी इन सब कामों का सवाब उसको मिलता ही रहता है, हालांकि इतका में बैठ गया, इन कामों को नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी इसको ये सवाब मिलता रहता है। और मौतकिफ़ का हर अमल सवाब है, हर अमल सवाब है। ज़िंदगी में कितने साल मिले, कभी सोचें कि इतने साल गुजर गए कि मैंने ज़िंदगी में जो है 60 रमज़ान पाए, 70 रमज़ान पाए, और मैंने जो है कभी एतकाफ़ में नहीं किया, कभी सोचें इन बातों को। और हर साल हम बाज़ारों में जा रहे हैं, हर साल शॉपिंग कर रहे हैं, हर साल शॉपिंग करने की क्या ज़रूरत है? औरतों को ज़रूरत नहीं है कि वो मार्केटों में फिरे, अपना रमज़ान भी ख़राब और अपने आप को दूसरों को दिखाकर उनका रमज़ान भी ख़राब कर रहे हैं आप। तो एक मरतबा तो ज़िंदगी में एक मरतबा तो हर आदमी कोशिश ये करे, घर में अगर चार बेटियां हैं, दो बेटियां हैं, तीन बेटियां हैं, चार बेटे हैं, दो बेटे हैं, तो हर साल ये मामूल होना चाहिए कि आज इस साल बड़ा बेटा बैठेगा, अगले साल छोटा बेटा बैठेगा, फिर वाली साहब बैठेंगे। इस तरह घर में औरतों को भी होना चाहिए कि इस साल बहू बैठेगी, इस साल छोटी बेटी, बड़ी बेटी बैठेगी, फिर वालदा एतकाफ़ में बैठेंगी। इस तरह अपने घर का माहौल बनाए कि एतकाफ़ में जब औरत घर में एतकाफ़ में बैठती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी बरकत से घरों में रहमतें नाजिल फरमाते हैं, बरकतें नाजिल फरमाते हैं, घरों के लड़ाई झगड़े और ये सब ख़त्म होते हैं। तो इसी तरह जो एतकाफ़ के मसाइल हैं, अब एतकाफ़ में कुछ औरतों की ये अजीब सोच है औरतों की, औरतें ये बोलती है कि एतकाफ में गुसल नहीं कर सकते और पानी नहीं नहा सकते और सुरमा नहीं लगा सकते और मेकअप नहीं कर सकते, तो एतकाफ में सब कुछ कर सकते हैं। लिहाजा पहली बात तो है कि एतकाफ में आदमी औरत को मेकअप करने की क्या ज़रूरत है? एतकाफ में तो घर में बैठना है, कोई फंक्शन हॉल में तो नहीं बैठ रहे ना एतकाफ में, एतकाफ में घर में बैठ रहे हैं, तो घर में औरत को मेकअप करने की ज़रूरत नहीं है। और जो औरत एतकाफ में बैठेंगे उनके लिए रोज़ा रहना ज़रूरी है, रोज़ा टूट गया एतकाफ भी टूट गया, रोज़ा नहीं रखेंगे तो एतकाफ का कोई एतबार नहीं है। एतकाफ में बैठने वाले के लिए रोज़ा रहना ज़रूरी है, अगर रोज़ा आपने तोड़ दिया, कोई आदमी एतकाफ में बैठे, कोई औरत एतकाफ में बैठी, तो रोज़ा उसका टूट गया है तो एतकाफ भी टूट जाएगा। इसी तरह औरत है, कोई एतकाफ में बैठ गई औरत, लेकिन उसकी माहवारी शुरू हो गई तो उसका एतकाफ वहीं पर टूट गया, बाद में उसकी कज़ा भी नहीं है, क्योंकि उनका इरादा क्या था कि पूरे 10 दिन का था, अब बीच में अगर ऐसा हो गया तो वो उनके इख्तियार में नहीं है। तो अल्लाह तबारक व ताला इसकी इस गलती को भी माफ़ फरमा देंगे और उसको पूरे 10 दिन का सवाब मिल जाएगा। तो इस तरह कोई आदमी अगर मस्जिद में एतकाफ में बैठे हैं, अगर इन्होंने रोज़ा तोड़ दिया तो एतकाफ भी टूट जाएगा, तो बाद में उसकी उस दिन की, जिस दिन एतकाफ टूटा है उस दिन की कज़ा करें, बाद में एक दिन की, पूरे 10 दिन की नहीं, बल्कि उस एक दिन की कज़ा करना, और एक दिन 24 घंटे का होता है। तो एतकाफ में बैठने वाले के लिए रोज़े से रहना ज़रूरी है। इसी तरह अगर कोई मर्द एतकाफ में बैठे हैं, उनका एहतलाम हो गया, तो एहतलाम से रोज़ा नहीं टूटता है, एहतलाम से कोई रोज़ा नहीं टूटता है। तो मौतकिफ़ तो वो है जो अल्लाह के दर पर आकर पड़ गया है, अल्लाह के दर पर आके पड़ गया है और अल्लाह तबारक व ताला से भीख मांग रहा है। तो जो आदमी अल्लाह तबारक व ताला से भीख मांग रहा है, यहाँ दुनिया में अगर कोई हमारे दर पर कोई आके पड़ जाए और वो भीख मांगता रहे मुझे दो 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 दो, तो हम लोग क्या बोलते हैं, भाई इसको 10-20 रुपये देकर फारिग करो भाई, तो इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला के दर पर आकर गिर गया है, ये अल्लाह तबारक व ताला का भिखारी है। तो जब ये अल्लाह तबारक व ताला के दर पर आकर पड़ गया है, औरत हो कोई एतकाम में बैठ गई, मर्द हो मस्जिद में आकर एतकाम में बैठ गए, तो ये वो लोग हैं जो अल्लाह तबारक व ताला के दर पर आकर बैठ गए हैं। अब ये लोग जब अल्लाह ताला के दर पर आकर बैठ गए हैं तो अल्लाह तबारक व ताला को रहम आएगा, अल्लाह ताला को तरस आएगा, और अल्लाह तबारक व ताला को इनकी जो दुआएं हैं उन दुआओं पर अल्लाह तबारक व ताला को रहम आएगा, तरस आएगा। तो तरस खाकर अल्लाह तबारक व ताला इनकी मगफिरत फरमा देते हैं, अल्लाह ताला मगफिरत फरमाते हैं। और अगर किसी से इतना भी ना हो तो बहुत आसान, अगर मुसलमान ने, अगर आप हकीकत में ही मुसलमान हो, मोमिन हो, अगर आपने इस चीज़ पर अमल नहीं किया तो आपके कई के मुसलमान, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मगरिब से लेकर इशा तक, मगरिब की नमाज़ पढ़े आप, मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद इशा तक आप तरावी, यानी आप इफ्तारी में मस्जिद को आ गए और आप तरावी पढ़ने के बाद मस्जिद से जाएं, या कोई ख्वातीन है एक कमरे में बैठ गई और एक रूम में बैठ गई कब, इफ्तारी के वक्त,
और वहीं पर इफ्तारी की, वहीं पर मगरिब की नमाज़ पढ़ी, मगरिब की नमाज़ को तस्बीहात पढ़ना है और अपने कोई कुरान पढ़ना है, कुछ भी कोई अमल अच्छा अमल करना, वहाँ से जाना नहीं है, और वहाँ फिर इशा की नमाज़ पढ़ी, फिर तरावी पढ़ी। तो जो मर्द मस्जिद में इफ्तारी के वक्त आया और तरावी के बाद मस्जिद से बाहर गया, तो ऐसे आदमी के लिए और ऐसी औरत के लिए जो मगरिब से इशा तक एतकाफ़ की नियत कर ले, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, जो आदमी इतना थोड़ा सा एतकाफ़ कर ले, थोड़ा सा इतना सा एतकाफ़ कर ले, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत में एक महल बना देते हैं, जन्नत में एक महल। तो मैं कहता हूँ कि जो आदमी 10 दिन का एतकाफ़ नहीं कर सकता, इतना तो करे, इतना तो कम से कम करे, अगर इतना भी नहीं हुआ हमसे तो हमें कुछ शौक़ ही नहीं है जन्नत हासिल करने का। तो जो आदमी मगरिब से इशा तक एतकाफ़ की नियत करके मस्जिद में आकर बैठ जाता है, तो उसको भी अल्लाह तबारक व तआला उसकी तरफ से जन्नत में एक महल बना देते हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि जो आदमी एक दिन का एतकाफ़ करे, 24 घंटे का एतकाफ़, ज़्यादा लंबा नहीं, सिर्फ 24 घंटे का एतकाफ़ करे, और ये तरगीब व तरबी की रिवायत है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस करावी है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो आदमी सिर्फ 24 घंटे का एतकाफ़ करे, तो अल्लाह तबारक व तआला इस आदमी को जहन्नुम से 3 खंदक़े दूर फरमा देते हैं। 3 खंदक, एक खंदक का मतलब है ज़मीन आसमान, यानी 3 मरतबा ज़मीन आसमान को जितना किया जाए, इतनी ही मरतबा, 3 मरतबा इतनी दूर अल्लाह तबारक व तआला इस आदमी से जहन्नुम को दूर फरमा देते हैं। क्या हमें शौक़ नहीं है जहन्नुम हमसे दूर हो? कई शौक़ नहीं है। इसलिए बाद एक और बात, बाद मस्जिदों में देखा गया है कि पैसे लेकर लोगों को एतकाफ़ में बिठाते हैं। भाई एतकाफ़ तो अल्लाह की रज़ा के लिए है, एतकाफ़ तो इसलिए है कि मैं जहन्नुम से आज़ाद हो जाऊँ। पैसे लेकर अगर कोई आदमी एतकाफ़ में बैठा है तो लेने वाले पर भी लानत, देने वाले पर भी लानत, इन तमाम लोगों पर लानत है जो लोग पैसे देकर एतकाफ़ में बिठा रहे हैं। पैसे देकर एतकाफ़ में नहीं बैठना है, बल्कि अल्लाह को राज़ी करने के लिए और जन्नत मुझे हासिल हो जाए, जहन्नुम से मैं किस तरह बच जाऊँ और मुझे शब कद्र किस तरह हासिल हो जाए, ये सब इन सब कामों के लिए एतकाफ़ में बैठा जाता है। लिहाजा पैसे लेकर ना एतकाफ़ में बैठना है, एतकाफ़ में अगर कोई आदमी पैसे लेकर बैठा है तो ऐसे एतकाफ़ की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है। इस तरह एतकाफ़ में बैठना भी नहीं पैसे लेकर, और एतकाफ़ में किसी को पैसे लेकर बिठाना भी नहीं है। और हर आदमी कोशिश ये करे, क्योंकि जन्नत सब के वास्ते है, सवाब सब के वास्ते है, मग़फ़िरत सब के वास्ते है, तो लिहाजा जितने भी नेक अमल हैं ये सब के वास्ते हैं। इसलिए हर आदमी को कोशिश ये करनी चाहिए कि मैं भी एतकाफ़ में बैठूँगा, मैं भी एतकाफ़ में बैठूँगा। तो ये बातें हैं एतकाफ़ के ताल्लुक से। तो इन बातों पर मेरा ख्याल ये है कि आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी, और इन बातों पर आप गौर करें। आप ज़रा सोचें कि मेरी ज़िंदगी पूरी गुजर गई और मैंने कभी ज़िंदगी में एतकाफ़ नहीं किया, क्या मैं अल्लाह का इतना गुनहगार बंदा हूँ? जो आदमी हकीकत में ही नेक होता है, हकीकत में ही अल्लाह तबारक व ताला जिस इंसान से मोहब्बत करते हैं, उस इंसान को अल्लाह तबारक व ताला ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक देते हैं, वो बहुत ज़्यादा इबादत करता है। तो हम ये सोचें, अब इस तरह दुकान वाले हैं, कोई हलीम वाले हैं, दुकान वाले हैं, कपड़े वाले हैं, चूड़ी वाले हैं, इन लोगों के तो कभी ख्याल में भी नहीं आता कि मुझे एतकाफ़ में बैठना है। इन लोगों को अगर समझा जाता आप एतकाफ़ में बैठे तो ये लोग तो कहते हैं, तो मेरा तो, ये लोग क्या बोलते हैं कि मेरा तो पैसे कमाने का सीज़न है। ओ भाई, तेरा पैसा कमाने का सीज़न है, लेकिन यहाँ पर तो नेकी कमाने का सीज़न, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि ये नेकी कमाने का सीज़न है, और ये वो सीज़न है, ये वो रमज़ान मुबारक, ये वो महीना है कि जिस महीने में आप बहुत सारी नेकियाँ आप अपने नामा आमाल में जमा कर सकते हैं। यानी रमज़ान का मिल जाना एक चेक बुक की तरह मिल जाना है। कोई आपको चेक बुक देते हैं, भाई ये चेक है, आप जितने पैसे इस पर डालना चाहो पैसे डालो और बैंक से जाकर पैसे ले लो। तो हमें ये चेक बुक मिल गई है, तो हमें इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ जमा करनी है। बाज़ लोग ऐसे हैं कि इसमें लाख नेकी जमा कर लेंगे, बाज़ लोग ऐसे 10 लाख, 50 लाख, बाज़ लोग तो ऐसे हैं कि करोड़ों इसमें जो है नेकियाँ जमा कर लेंगे। वो नेकियाँ हैं जो कल क़यामत के दिन हमें मिलेंगी। तो यहाँ के दुनिया के पैसे ये कागज़ के नोट है, ये कागज़ के नोट, ये सिक्के दुनिया के पैसे हैं, लेकिन आखिरत के पैसे क्या हैं? वो नेकियाँ हैं। तो दुनिया में जिस आदमी के पास पैसे ज़्यादा होते हैं लोग उसकी कदर करते हैं, लोग उसको इज्जत देते हैं, लोग उसके वास्ते खड़े हो जाते हैं, लोग उसको सलाम करते हैं, लेकिन जिसके पास नेकियाँ ज़्यादा होंगी तो क़यामत के दिन उसको भी ज़्यादा प्रोटोकॉल दिया जाएगा, उसकी ज़्यादा इज्जत की जाएगी, उसकी जो है ज़्यादा अदब किया जाएगा, और वो सबसे पहले जन्नत में दाखिल होगा। तो हमें भी जन्नत में सबसे पहले दाखिल होना है। तो लिहाजा जिस इंसान को, जिस औरत को, जिस मर्द को, जिस मुसलमान को, जिस मोमिन को, जिस अमीर को, जिस गरीब को जन्नत में दाखिल पहले होना है, तो उसकी कोशिश ये होनी चाहिए कि मुझे एतकाफ़ में बैठना है, इस साल में ज़रूर एतकाफ़ में बैठूँगा और अपने रब को राज़ी कर लेना है, अपने रब को मुझे पा लेना है। कितने दिन हो गए, ज़माना गुजर गया कि अल्लाह हमसे नाराज़ है, कि मुझे शौक़ नहीं है कि अल्लाह मुझसे राज़ी हो। तो मेरी इन बातों पर गौर करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। उमा अलीना इल्लल बलाग।